हेलो गाइस, बैक टू माय चैनल न्यूदी चैनल। गाइस, आज मैंने मेरी मेहनत से और मेरी मम्मी की मेहनत से आज बहुत अच्छे फूल उगे हैं। मैं रोज पानी डालता था उन फूलों में। आज वो ऐसे 2 टाइप के फूल हैं। हमारे ही गार्डन की छत में है हमारा गार्डन, तो हमारे ही गार्डन के अरे एक वाइट है, एक रेड है। तो गाइस, इन दोनों इसमें महक आती है, इसमें नहीं आती। सूंघ के बता देता हूँ। अब इसमें भी नहीं आ रही है गाइस, इसमें भी नहीं आती है गाइस। इतने हैं ये। और रेड वाले फूल टोटल है 1 2 3 4 है गाइस। और वाइट वाले फूल मैं आपको गिन के बताता हूँ। 1 2 5 6